कभी सोचा है कि दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़ों पर कौन रहता है? स्नो लेपर्ड, इसे पैंथेरा उनशिया भी कहते हैं। ये मायावी बिल्ली, जिसे पहाड़ों का भूत भी कहा जाता है, मध्य और दक्षिण एशिया की ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं में घूमता है। मोटी चित्तीदार फर और लंबी झाड़ीदार पूंछ के साथ ये ठंडे पथरीले इलाकों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। ये अविश्वसनीय शिकारी होते हैं और अपने शरीर की लंबाई से 6 गुना छलांग लगा सकते हैं। लेकिन दुनिया में सिर्फ 4,500 ही बचे हैं, तो ये बहुत ही कमजोर हैं। इन शानदार जीवों की रक्षा के लिए संरक्षण के प्रयास बहुत जरूरी है। जंगली रहो, जिज्ञासु रहो।